शेखर और अक्षरा जी आपके लिए प्यार मोहब्बत शायरी लेकर आए हैं। तो चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। तेरी खुशी से नहीं गम से भी रिश्ता है मेरा, तेरी खुशी से नहीं गम से भी रिश्ता है मेरा। तू जिंदगी का एक अनमोल हिस्सा है मेरा, तू जिंदगी का एक अनमोल हिस्सा है मेरा। मेरी मोहब्बत तुमसे सिर्फ लफ्जों की नहीं है, तुमसे तो रूह से रूह तक का रिश्ता है मेरा।